Hey guys, welcome to my channel Anarchy for Freedom. Today we are here somewhere in Mumbai. Some of us Mumbaikers who are passionate about what's going on right now and who care about our liberties and freedoms. And we've all come together to basically convey the message that we're not going to stand for tyrannical mask mandates. And we want to burn the mask to basically show that we're not going to tolerate the government forcing these face nappies on our face to shut our mouths up, basically, because we need to speak up now against everything that's going on. So in that spirit, I'm here to burn my mask. This mask doesn't save you from the fake pandemic we are in. Anyways, it doesn't help you with your health. There is no proof that this mask is going to save me from a pandemic. So I love my freedom and hence I decide to cut it off and not wear these masks because I don't believe in mandatory masks. Very close on you. Can you see the flame? Yeah, kind of. तो ये मास्क बस सेफ्टी का इल्यूजन देती है. यहाँ से बहुत लूपहोल्स होते हैं, वायरस होगा तो भी अंदर जाने के लिए. तो ये सिर्फ एक कंप्लायंस का साइन है, ये स्लेवरी का साइन है और मैं स्लेवरी एक्सेप्ट नहीं करता. आज इंडिपेंडेंस डे है और मुझे मेरा ऑक्सीजन खुद को ब्रीथ करने का हक है. तो आई एम कटिंग दिस फकिंग मास्क. मास्क अपने बॉडी के लिए जरा भी यूजफुल नहीं है, उल्टा उसका हार्मफुल इफेक्ट्स है. यू आर ब्रीदिंग योर कार्बन डाइऑक्साइड अगेन और सो इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट्स है. और ये पैंडेमिक अगर वायरस होगा भी तो उससे प्रोटेक्शन नहीं देता. ये एक सर्जन मास्क है. आई विल कट दिस मास्क, इज टोटल यूजलेस. सिर्फ ये मास्क कुछ प्रोटेक्शन नहीं देने वाला है. ये मास्क सिर्फ नाम के लिए प्रोटेक्शन है. आपको आजादी तभी मिलेगी जब आप ऐसे करोगे. Happy Independence Day, guys. This is not about your independence. This is about taking your freedom away. This is about manipulation and control. Because this does not work. ये मास्क नहीं, ये तुम्हारे गुलामी का प्रतीक है. अगर कोई तुम्हें मास्क के लिए बोले पहनने के लिए तो उसे मना कर देना. उसे प्रूफ मांगना, सबूत मांगना उनसे. This is certainly not about your health. Not about your health at all. Because this is common sense. Once you release your carbon dioxide and you're wearing a mask, a lot of bacteria is formed on the mask. And in turn, you breathe that in. That is much more harmful to your body than anything else. This is only about control. Guys, you have to understand this is a psychological operation that is going on to control you, because this doesn't work at all. You can go to any doctor, and even I promise you, you can take it in from writing, this doesn't stop a virus particle from entering your body. So if this doesn't work, why are we forced to wear this? Why are we forced to wear this? This is mind manipulation, guys. So this is where you wake up. Hi, my name is Mukta Pradhan. I'm here with some of my friends who need to see as well. And I am here to say no to mandatory masks, because today is Independence Day and there is nothing more important than standing up for my own rights to own my body and to decide what I want to do with my body and my mind. So we are protesting against the government tyranny and anything mandatory. And my name is Divya, and I've been 50 years on this planet, breathing free, breathing the air, and that's how it should remain. Everybody needs to be able to just breathe freely, think freely, and that's one of the things that I protest is the mask. Alright, so here we go, we are saying no to these masks, no to many masks, no. Vande Mataram. ये मास्क मैंने जलाया है. ये मास्क गुलामी का प्रतीक है.
ये जो कोरोना है सिर्फ एक सर्दी जुखाम है, फिर भी हम लोगों को जबरदस्ती मास्क पहना करके हमको कोरोना के अंदर पूरे देश को आज बर्बाद करके रखा हुआ है। तो आजादी के दिवस पे मैं सिर्फ ये मैसेज देना चाहता हूँ, ये मैं कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कर रहा हूँ कि अभी सिर्फ चुप रहने से नहीं चलेगा, आपको हम सबको अभी आवाज उठानी पड़ेगी, क्योंकि सबके धंधे बद से बदतर होते जा रहे हैं, सबके जॉब जा रहे हैं एक सिर्फ एक झूठी बीमारी की वजह से। तो इतना ही सिर्फ आप लोगों से मैं कहना चाहता हूँ कि अभी जान के भी आप अनजान मत बने, जुल्म सहना भी उतना ही बड़ा पाप होता है, अपनी आवाज कितना किसी रूप में उठाएं, बहिष्कार करें इस चीज का। वंदे मातरम। नमस्ते, मैं निशा गोयरी नेचुरोपैथ। मेरे पास मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नोटिस है जिसमें लिखा हुआ है कि मास्क आर नॉट नेसेसरी फॉर हेल्दी पीपल। इनफैक्ट उसमें ये भी लिखा हुआ है कि अगर मास्क पहनने से आदमी बीमार हो सकता है। मास्क चलाओ और आजादी पाओ आंदोलन में मैं शामिल हो रही हूँ, और हाँ मैंने अभी तक कभी भी मास्क नहीं पहना है ना मास्क खरीदा है, तो मेरे पास मास्क ही नहीं है जलाने के लिए, इसलिए मैंने ये पिक्चर निकाला है जो मैं जलाने वाली हूँ, बिकॉज आई बिलीव इन दिस आंदोलन। तो मास्क जलाओ और आजादी पाओ, तो सब लोग प्लीज मेरे साथ ये मास्क जलाइए और आजादी पाइए। नमस्कार, मैं डॉक्टर नेहा अरोड़ा फिजियोथेरेपिस्ट। तो मुझे आज आपको मास्क के विषय में बताना है। जैसे कि मैं फिजियोथेरेपिस्ट हूँ तो मैं देख रही हूँ कि मास्क को इतना ज़्यादा मास्क कंपलसरी कर दिया गया है या लोगों के मन में ऐसा डर बिठा दिया गया है मीडिया द्वारा कि लोगों को ये समझ में ही नहीं आ रहा है कि लॉन्ग टर्म अगर वो कंटिन्यू इसी तरह से मास्क पहनेंगे या एक्सरसाइज करते वक्त भी मास्क पहनेंगे तो वो उनके लिए कितना हानिकारक हो सकता है। आप देख रहे होंगे, आपको महसूस हो रहा होगा कि मैं जब बात कर रही हूँ तो मुझे थोड़ा सा तकलीफ़ हो रही है। उसका कारण है मुझे पहले से ही अस्थमा है और एलर्जिक अस्थमा है, तो मुझे अभी क्योंकि दूसरों के डर की वजह से मुझे मास्क पहनना पड़ रहा है। ऐसा है, लोगों को इतना डराया जा चुका है कि मुझे क्लिनिक में मास्क पहनना पड़ता है, उसकी वजह से मुझे इतनी ज़्यादा तकलीफ़ होने लगी कि चार दिन मुझे अनकॉन्शियस जैसा होने लगा और मुझे ब्रीद करने नहीं आ रहा था, मुझे चक्कर आ रहा है कंटिन्यू मास्क पहनने की वजह से, और वॉमिटिंग नौशिया जैसी फीलिंग और फीवर जैसी फीलिंग कंटिन्यू रहती है। जिसको ज़रूरत है, जिसको लगता है कि हम पहने वो पहने, लेकिन इस मैंडेटरी मास्क कंपल्शन फॉर मास्क या मास्क के लिए जो फाइन लिया जा रहा है उसका टोटल विरोध करती हूँ। आपने देखा होगा कि पुलिस वाले अभी जो भी हैं वो सब मास्क पर से नीचे करके बैठे हैं, नाक पे गोली रहती है, मुंह खुला रहता है, मतलब सभी लोग सिर्फ डर से मास्क लगा रहे हैं। मेरा अनुरोध है कि सब लोग साइंटिफिक रिसर्च करें। जय हिंद, वंदे मातरम। हमारे घर में और इवन जो हम लोगों का ग्रुप है से नो टू मैंडेटरी वैक्सीनेशन, एनआरकी फ्रीडम फाइटर्स और बीआरसी का ग्रुप, राजीव दीक्षित जी का ग्रुप, कम से कम मुश्किल से नहीं तो 50,000 मेंबर्स होंगे। फैमिली में किसी ने नया नॉर्मल फॉलो नहीं किया हुआ है, तो हमारे यहाँ तो ना कोई कोविड पॉजिटिव होगा, क्योंकि सर्दी खांसी जुकाम नॉर्मल होता है, लेकिन हम टेस्ट कराने नहीं गए तो कोई कोविड पॉजिटिव नहीं हुआ, कुछ नहीं, तो इसका मतलब टेस्ट इज़ द डिजीज़। तो बजाय आप वैक्सीन्स का खोज कर रहे हैं, वाई डोंट यू लुक फॉर दोज पीपल जो मास्क नहीं पहन रहे हैं और तब भी बीमार नहीं हो रहे हैं, और आप मास्क पहन के भी पीपीई किट पहन के भी आप बीमार हो रहे हैं। तो फिलहाल मैं कोई आंकड़ों की बात नहीं करूँगी, सिर्फ ये मास्क की होली खेलनी है आज, और हम लोग ये जलाएंगे आज, और ईश्वर के अलावा हम लोग भारतीय तो किसी के अस्तित्व में विश्वास नहीं करते। तो वंदे मातरम, और जैसे हम पहले जीते थे आज़ादी के साथ, आज भी हम पहले की तरह जी पाएँ बस। सो मास्क जलाइए, आज़ादी पाइए, और जितना डरेंगे उतना ज़्यादा आपको ये लोग कंट्रोल करेंगे। दिस इज़ व्हाट आई वांट टू से एंड थैंक यू सो मच। स्टैंड फॉर फ्रीडम। पीपल टेल मी दैट दिस मास्क इज नॉट अबाउट फ्रीडम, इट्स अबाउट योर प्रोटेक्शन एंड सेफ्टी। रियली, सो देन what about all the doctors, scientists and virologists that have been saying that masks are pretty useless, they don't protect you from a virus? Why have we stopped listening to them? And then there is no evidence that a mask will protect you. I request everyone to do their own research regarding the risk of masks, and if you all agree with it, then please throw it away, don't ever wear it. It's pretty useless and you're only spreading fear by wearing one. Your health is completely your responsibility. Take control of your own health.
It's nobody else's business to tell you what you should do with your health. Breathing. Ashok Bhai Patel, Tarun Kothari sir, and Kishore Roy Chaudhary ka follower. ये मास्क चला के आज का आजादी का घोषणा करता हूँ। जब भी टीवी के लिए मास्क नहीं तो कोरोना के लिए क्यों मास्क? जय हिंद। जय हिंद। ट्यूबरकुलोसिस इससे ज्यादा संक्रामक और ज्यादा फैटल होने के बावजूद भी कभी पब्लिक को मास्क पहनना जरूरी है, नहीं मास्क नहीं पहनेंगे तो फाइन होंगे, मास्क पहनना मैंडेटरी, ये कभी नहीं बोला गया। ट्यूबरकुलोसिस में एस्टेब्लिश वैक्सीन रहते हुए भी हर साल पूरे दुनिया में 15 से 16 लाख लोगों की मौत होती है। तो मास्क पहनने के पीछे क्या एविडेंस है, क्या साइंटिफिक रिसर्च है, वो हम जानने के लिए हमने आरटीआई फाइल किया था हमारे टीम के। वो आरटीआई फाइल में हमें मिनिस्ट्री ऑफ होम एंड होम अफेयर्स से हमें मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की एक वेबसाइट लिंक रेफर किया गया था, दिस वाज इन द मंथ ऑफ 15th में। उस लिंक का ये आप अगर जूम करेंगे तो ये आप देख लेंगे, इस लिंक का नाम है www.mohfw.gov.in.pdf/pdf/useofmaskbypublic.pdf। इस लिंक अभी भी लाइव है, ये अभी भी जाके आप क्लिक कर सकते हो। 3 पेज का एक डॉक्यूमेंट है जिसमें पेज नंबर 1 पे 4 नंबर पॉइंट पे लिखा हुआ है, देयर इज पर्संस विदाउट सिम्टम आर नॉट टू यूज मास्क, इनफैक्ट देयर इज नो साइंटिफिक एविडेंस टू शो हेल्थ बेनिफिट ऑफ वेयरिंग मास्क बाय द हेल्दी, देयर आर चांसेस, इनफैक्ट देयर एरोनियस यूज ऑफ मास्क कैन बी हार्मफुल। तो मास्क जलाओ, आजादी पाओ। तो ये मास्क हमारे लिए गुलामी का निशान है, और ये नॉट ओनली गुलामी का निशान है, मास्क हम पहनते हैं बिना सोचे समझे, बिना एविडेंस देखते हुए, ये ब्लाइंड फेथ की तरह है। मास्क पहन के हम अपने आप को बचाओ नहीं सकते, हम और बीमार पड़ने का चांस है। तो ये मास्क जलाइए और आजादी पाइए। ये मेरा भारत है, ये आपका भारत है, इसको बचाना हम सबका कर्तव्य है। सिर्फ सेना अपना काम करे और बाकी जनता डर के माहौल में जिए तो ये मतलब संभव नहीं है। तो सबको देश हित में काम करना होगा, सबको जागरूक होना पड़ेगा, सबको इस षड्यंत्र के खिलाफ लड़ना होगा। तो हो सकता है कि इस वीडियो से कुछ नुकसान हो सकता है मुझे, लेकिन मुझे उसकी परवाह नहीं है। मैं चाहता हूँ कि मेरी ये नौकरी इतनी अहमियत नहीं रखती किसी की जिंदगी से ज्यादा। तो अभी मैं इसकी होली जलाऊंगा, हो सके तो आप भी इस मास्क की होली जलाकर इससे छुटकारा पाएं। This Independence Day, we want freedom from mask. We want freedom from control. We want freedom to breathe. Happy Independence Day.